ये जो स्कोलियोसिस के केस होते हैं बेसिकली यहाँ से इनमें जो वर्टिब्रा होती है ना, ये वर्टिब्रा इसको हम बोलते हैं बटरफ्लाई या हेमीवर्टिब्रा, जो दो हिस्सों के अंदर डिवाइडेड होती है। और ऐसे केसेस में हमें कभी भी कोई भी प्रेशर प्रोड्यूस नहीं करना है बहुत ज़्यादा, राइट। कई बार पेरेंट्स क्या करते हैं गलती, पेरेंट्स बच्चे को खड़े हो जाओ, राइट, बच्चे को लिटा देंगे एंड इस हिस्से को बहुत हैवी प्रेस करने की कोशिश करेंगे, तो वो चीज़ हमें नहीं करना है।